हाय दोस्त। आज मैं आप लोगों के सामने मैं एक कैनवास लेके आया जो इसके साथ में पूरा एक्सेसरीज है। कुछ भी काम कर सकता है, कुछ भी खुल सकता है। और ये ऐसा वो कैनवास है। अगर आप कैंपिंग में जा रहा है, आउटडोर में जा रहा है, ये एक कैनवास से, नाइफ से पूरा काम कर सकते हैं, सब कुछ कर सकते हैं। ये आप ऐसा काम पे आएगा, आप सोच भी नहीं सकते। इतना इतना ज़रूरी है ये चीज़ है। मैं आज आप लोगों के लिए लेके आया। और उसके लिए पूरा वीडियो को आप देखना पड़ेगा और वीडियो को खींचिएगा मत, ज़रूर देखिएगा और लाइक भी कीजिए, शेयर भी कीजिए और सब्सक्राइब भी कीजिए प्लीज़। ये देखिए कितना खूबसूरत है। ये नया पैकेट में मैं लेके आया। ओके। और ये देखिए, ये ऐसा खोलता है। अभी ये आपको फ्लेयर जैसा हो गया। देखिए, अभी ये देखने में फ्लेयर जैसा लग रहा है। अगर आपको किधर भी काम, गाड़ी पास गया, गाड़ी का कोई प्रॉब्लम आ गया, आप ये फ्लेयर से काम कर सकते हैं। घर में भी काम कर सकते हैं। कुछ केबल काट सकता है, स्टील काट सकता है। ओके, कुछ पकड़ सकता है और कुछ नोज प्लेयर जैसा काम कर सकता है। ओके। अगर कुछ भी आपको सिक्रू ऐसा कुछ खोलने का, तो इसके लिए और भी है। जैसा ये देखिए, इसके अंदर हर चीज़ का है। स्टार स्क्रू ड्राइवर है। ये देखिए, स्टार स्क्रू ड्राइवर है। और उसके बाद में अगर कुछ भी करने के लिए भी है। और उसके बाद देखिए, एक नाइफ़ दिया। ये बहुत बेहतरीन नाइफ़ है। ये कुछ भी काट सकता है। ये बहुत स्ट्रॉन्ग नाइफ़ है। देखिए, एक नाइफ़ दिया। और उसके बाद में ये देखिए, एक ये देखिए, कुछ भी आप नाप कर सकता है। सेंटीमीटर से एक स्केल दिया आरे के साथ। देखिए, ओके। इसका पूरा मैं डिटेल्स बताऊंगा। ये देखिए, इसकी वजह से आप कुछ भी खोल सकते हैं। ओके। और ये देखिए, ये भी आप कोई भी काम में लगा सकते हैं। आप कुछ भी काम में लगा सकते हैं। और ये देखिए, ये भी सेम है। कुछ अगर खोलने का, कुछ काटने का, ये भी सेम काम कर सकते हैं। ओके। पूरा सामान इसके अंदर है। देखिए, मैं आपको बता रहा हूँ। ये देखिए, एक नाइफ़ और ये माइनस दिया कुछ भी खोलने के लिए। उफ, बहुत तेज़ है। और ये स्क्रू ड्राइवर दिया। ओके। और एक चीज़ दिया, देखिए, निशारा। ये अगर आपको लकड़ी कुछ भी काटने का, ये बहुत तेज़ है। ये बहुत तेज़ है, आप काट सकते हैं। एक एक चीज़ बंद करके काट सकते हैं। पूरा सामान इसके अंदर है। अब देखिए, ये प्लेयर जैसा का यूज़ कर सकते हैं। फ्लेयर जैसे यूज़ कर सकता है पूरा। देखिए, सबसे पहले फ्लेयर, उसके बाद में कुछ भी काट सकता है। और इसका हर एक चीज़ का अलग अलग सिस्टम में दिया। देखिए, हर एक चीज़ का अलग अलग सिस्टम में दिया। कौन सा किधर काम में लगता है, आप खुद को मालूम है, आप यूज़ कर सकते हैं। ओके। और इसके पीछे से आप कुछ भी साइज सेंटीमीटर सेंटीमीटर आप यूज़ करने के लिए देखिए पूरा है। 1 2 3, ये 4, एक साइड में 4 पीस है। और ये साइज़ में कितना, एक अपना हिसाब से क्या बोलते हैं, ये आरी एक दिया। और दूसरा स्क्रू ड्राइवर। और तीसरा एक माइनस स्क्रू ड्राइवर दिया, माइनस स्क्रू ड्राइवर यूज़ करने के लिए। और चौथा एक नाइफ़ दिया। ये नाइफ़ भी बहुत तेज़ है। अभी आपको मैं काट के दिखाऊंगा। ये बहुत तेज़ नाइफ़ है। ओके, 1 मिनट वेट कीजिए आप। ये देखिए, मैं एक पेपर लिया ये नाइफ़ से काटने के लिए। बहुत बेहतरीन नाइफ़ है, बहुत स्टील है, वो तेज़ वाला नाइफ़ है। ओके। सबसे पहले मैं इसको तो छोटा कर रहा हूँ, क्योंकि छोटा छोटा काटने में मज़ा आता है। ओके। ओके, ये देखिए। ओके। ओके। ओके, ये देखिए। ओके, ये देखिए। ओके, ये देखिए। ये देखिए। ओके, ये देखिए। ये बहुत बेहतरीन नाइफ़ है।
आप लोग जब ये अगर मैं लिंक दे दूँगा, देखिए देखिए मैं लिंक दे दूँगा, ये आपको लिंक में मिलेगा कितना प्राइस में। देखिए बताइएगा ज़रूर, और लाइक भी कीजिए, शेयर भी कीजिए। बहुत बेहतरीन नाइफ़ है, और नाइफ़ भी यूज़ कर सकता है और फ्लेयर भी यूज़ कर सकते हैं। ओके, थैंक यू वेरी मच।